गुड मॉर्निंग सीनियर केजी। बेटा हमारा ओ तक वोवेल कंप्लीट हो चुका है, एक्सरसाइज भी हो गई है, बुक रीडिंग भी मैंने करवा दिया है, कॉपी पर भी मैंने वर्क करा दिया है। आज हमारा है, आज मैं वीडियो 13 में करवाऊंगी राइट 5 वर्ड्स ऑफ साउंड ऑफ वोवेल ए ई आई एंड ओ, यानी ए का 5 वर्ड्स करवाऊंगी, ई का, आई का एंड ओ का। नेक्स्ट हमारा बचेगा यू, जो मैं नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी। तो लेट्स स्टार्ट। ए का चलिए कराते हैं। ए का क्या होगा, मैंने करवाया है कैट, बैट, रैट, मैट, फैन एटसेट्रा। ओके, नेक्स्ट ई, पेन, हैन, टैन, बेड एंड फेड। नेक्स्ट आई, पिन, टीन, बीन, बिग एंड पिग। नेक्स्ट वोवेलो, कॉट, पॉट, हॉट, ऑक्स एंड फॉक्स। ओके, ये हमारा वोवेल ए ई आई ओ कंप्लीट हो गया है। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मैं वोवेल यू का बुक रीडिंग करवाऊंगी पहले, उसके बाद में एक्सरसाइज। ओके बच्चों, बाय।